सो हेलो गाइस, व्हाट इज़ और कैसे हैं आप लोग। वेलकम बैक टू माय यूट्यूब चैनल। तो गाइस आज आप देख सकते हो NH 305 में हम चल रहे हैं। अभी हम किंगल से वापस घर की ओर आ रहे हैं। तो गाइस अभी आगे आप देखिए, वीडियो एंजॉय करिए। तो गाइस अभी आप देख सकते हैं धीरे धीरे हमारी स्पीड भी बढ़ रही है और आगे आगे रोड भी सीधी हो चुकी है। तो हम भी अपना चालीन इंजन थोड़ा सा बढ़ा रहे हैं और अच्छे से बाइक को यहाँ पे हमने पेल दिया है। और गाइस आई थिंक मैंने यहाँ पे 90 अभी टच कर ली थी। और इस पे आप रोड पर देख सकते हो मॉल काफ़ी है और लीन भी बाइक होती है। तो अभी गाइस आगे आप म्यूज़िक एंजॉय करिए और राइड को एंजॉय करिए। तो गाइज अब मैं यहाँ पे थोड़ा सा म्यूज़िक कम करने वाला हूँ और जो आप देख सकते हो जो रियल ऑडियो है इस वीडियो की वो आप अभी सुनोगे। थोड़ी सी नॉइस भी आ रही है, उसे इग्नोर करना गाइज। बाकी आप आगे वीडियो देख एंजॉय करो वीडियो को और लाइक कमेंट शेयर कर दो गाइज।